तो आज हम बताएंगे कौन कौन से काम आज हमने किए और कौन सा काम क्यों पेंडिंग रह गया है। तो इसी के साथ हमारी वीडियो के साथ बने रहिए अंत तक। छोटी सी वीडियो होने वाली है। तो सुबह जल्दी से उठकर हम इनके लिए रोटी लेके आए थे, इनको खाना खिला करके इनको कर दिया था हमने बाय बाय। उसके बाद हम आ गए थे दुकान पर, जहाँ दुकान पर आने के बाद हमारे पास पहला फ़ोन आया था जो था 11 Pro, जिसकी डिस्प्ले नहीं आ रही थी। आप देख सकते हैं, मैं दिखाता हूँ आपको। डिस्प्ले खोल के चेक की, देखने में सही लग रही थी, परंतु इसका लेंस ब्रेक हो गया था, इस करके इसकी डिस्प्ले ख़राब हो गई थी। तो भैया जल्दी से हमने फ़ोन को खोल कर नया डिस्प्ले लगा करके अच्छी तरह से फिट कर दिया। थोड़ा सा मैं आपको फास्ट में करके दिखाता हूँ क्योंकि वीडियो थोड़ी सी लंबी हो जाएगी ऐसे। तो मैंने फटाफट इसका एयर स्पीकर वगैरह सब लगा करके फ़ोन को अच्छी तरह से साफ़ करके ब्रश से एसीटोन से साफ़ करके न्यू डिस्प्ले लगा करके फ़ोन को हमने डिस्प्ले फिट कर दी थी। फिट करने के बाद मैं आपको दिखाता हूँ, सारे जैक प्रॉपर लगाने के बाद मैं दिखाता हूँ। ये देखिए एप्पल आ गया था। उसके बाद हमने इसके सारे स्क्रू वगैरह अच्छे से चेक करके फ़ोन को हमने सारे पेज लगा करके फ़ोन को हमने पैक कर दिया था 11 Pro को। उसके बाद ये देखिए डिस्प्ले आ चुकी है और फ़ोन को हमने अच्छी तरह से साइड वगैरह से ग्लू लगा करके अच्छी तरह से फिट कर दिया था। उसके बाद दिखाता हूँ इसकी पुरानी डिस्प्ले और ये इसकी नई डिस्प्ले जो हमने पैक कर दी थी। उसके बाद हमारे पास एक और फ़ोन आया था, मैं दिखाता हूँ ये कौन सा फ़ोन है। इसको मैं सबसे पहले आपको दिखाऊंगा ऐसे। ये देखिए इस फ़ोन में दिक्कत थी, ये इसका मदरबोर्ड था। ये था सैमसंग का AKS मॉडल, जिसमें साइड बटन नहीं चल रहा था। ये देखिए मैं दिखाता हूँ आपको, प्रेस करके दिखाता हूँ। ये पीछे से हमने खोल दिया था सारा हीट मशीन पर रख के, साइड प्रेस कर पे पावर बटन काम नहीं कर रहा था। तो हमने इसको ना देरी करते इसको फ़ोन को हमने ओके कर दिया था। उसके बाद ये देखिए प्रॉपर साइड बटन चल रहा था, ऑन ऑफ वगैरह पूरा हो रहा था। उसके बाद अब थोड़े से हम फ्री थे। फ्री होने के बाद हम अपने भाई के पास आए। तो ये देखिए भाई साहब अपनी अलग ही कलाकारी में लगे हुए थे। ये मैट फिनिशिंग पता नहीं क्या कर रहे थे, मैट लगा रहे थे मतलब। उसके बाद हमने इनको छोड़ दिया इनकी दुकान पर और हम आ गए थे अपनी दुकान पर। तो हमारे पास एक और फ़ोन आया हुआ था जो Redmi का 11 NEG 5G का, जिसका था बैक ग्लास ब्रेक, आप देख सकते हैं। तो हीट करके इस पर पीछे पेपर लगा करके आराम से हमने खोल दिया था। उसके बाद पुरानी ग्लू को अच्छी तरह से साफ़ करके न्यू डिस्प्ले लगाई हमने। उसके बाद हमने सारी ग्लू लगा करके नया ग्लास हमने अच्छी तरह से उतार के साफ़ करके इसको आराम से पैक कर दिया। उसके बाद दिखाता हूँ, ये देखिए फिनिशिंग चेक करिए, लाइक न्यू लग रहा है पूरा। और फिट करने के बाद ये था इसका पुराना ग्लास जो हमने इस फ़ोन पे से उतारा।